हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं दिल्ली एनसीआर का नंबर वन सर्विस सेंटर सूरज कंप्यूटर्स। ये आज हमारे पास एक i7 12th जनरेशन मशीन आई है। इसमें क्या हो रहा है, इसका टच नहीं चल रहा है, टच काम नहीं कर रहा है, इसका साउंड काम नहीं कर रहा है। साउंड पे भी आप देखो रेड क्रॉस आ रहा है और इसकी कुछ चीज़ें काम नहीं कर रही है। तो वो प्रॉब्लम क्या है कि सॉफ्टवेयर वगैरह की भी वो प्रॉब्लम होती है, तो उसी को सॉर्ट आउट करने के लिए किया है। इसमें मोस्टली प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर की आती है। तो जब इस तरीके की प्रॉब्लम हो तो आप सॉफ्टवेयर करके देख सकते हैं। विंडो 10 पे इसके कुछ ड्राइवर नहीं काम करते हैं, तो हमें ये सॉफ्टवेयर से करना होता है। अब आप देखोगे हमने इसका टच चल गया है आपका सॉफ्टवेयर के थ्रू। जो लेटेस्ट मशीन है उन्हीं में प्रॉब्लम। आप साउंड भी देखोगे, साउंड भी आ रहा है, आप सुनोगे। तो इस प्रकार आपका कोई भी प्रॉब्लम हो, कुछ ड्राइवर वगैरह का दिक्कत आ रहा हो या किसी प्रकार को, तो आप सूरज कंप्यूटर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।